फाइटर जेट पायलट बनने का शॉर्ट और सिंपल प्रोसेस ये है। 12th PCM पास करो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ कंपलसरी, मिनिमम 60%। 2 NDA एग्जाम आफ्टर 12th या CDS AFCAT एग्जाम ग्रेजुएशन के बाद क्लियर करो। 3 SSB इंटरव्यू प्लस मेडिकल टेस्ट पास करो। और लाइव अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें वीडियो को। 4 एयरफोर्स एकेडमी में ट्रेनिंग लो। 5 ट्रेनिंग कंप्लीट करते हाई फाइटर पायलट बन जाते हो। सबसे आसान रास्ता NDA SSB AFA फाइटर पायलट। अगर चाहो तो मैं तुम्हें शॉर्ट वर्सेस डिटेल्ड दोनों तरह का फुल रोआप भी दे सकता हूँ।